नमस्कार दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें तथा शेयर का बटन जरूर दबाएं तथा बेल का घंटा जरूर दबा दें, जिससे आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो हमारे बहुत इंतज़ार के बाद ये हमारा ग्रीन पर्दा जो मंगाने का कब से सपना था, जो अब मंगा लिया है। क्योंकि जो भी हमारा वीडियो बनाते हैं उसके अंदर थोड़ा मज़ा नहीं आ रहा था, बैकग्राउंड थोड़ा सही नहीं लगता था, और तो इसलिए हमने भी अब देख के थोड़ा अपने चैनल को अपग्रेड करें, इस हिसाब से ग्रीन पर्दा मंगा दिया। तो चलिए हम इसका अनबॉक्सिंग करते हैं, जो आखिरकार अमेज़न से मैंने मंगाया है और वो आ गया है। तो चलो हम इसको अनबॉक्स करते हैं कि कंपनी वाले ने हमें ये किस टाइप का दिया है। ये लमसम मुझे 400 में पड़ा है, 400 के लमसम पड़ा है अमेज़न पे। तो चलिए हम इसको देखते हैं कि इसमें क्या दिया है। ये देखो, बॉक्स को मैंने खोल दिया है और ये अंदर से पार्सल जो निकल गया है, और इसके अंदर एक बिल है। ये देखो, इसमें कुछ नहीं है, वैसे इसका एड्रेस नहीं बता रखा है। चलो तो हम इस ग्रीन पर्दा क्रोमा की को ओपन करते हैं और देखते हैं कि ये वास्तविक में कितना बड़ा दिया गया है, कोई फ्रॉड तो नहीं हुआ है। वैसे मैंने अमेज़न से बहुत प्रोडक्ट मंगाए हैं पर कभी ऐसा फ्रॉड हुआ नहीं है, एक दो बार हुआ है। पर चलो अब हम देखते हैं कि किस प्रकार का दिया। ये चलो, ये हमारा दिख गया ग्रीन पर्दा। वैसे दिख तो बहुत बड़ा रहा है, पूरा चद्दर का काम कर सके ऐसा लग रहा है। पूरा अगर खोल दे तो समेटना भी भारी पड़ जाएगा। चलिए हम इसको खोल के देखते हैं और फिर नेक्स्ट टाइम इसकी वीडियो भी आपको बताएंगे कि इसको काइनमास्टर वंडरशेयर फिल्मोरा में कैसे प्रयोग किया जाता है। इसकी लेटेस्ट जो भी हमारी वीडियो आएगी उसमें हम डिटेल में बताएंगे कि काइनमास्टर का प्रयोग कैसे किया जाता है और फिर किस प्रकार से इसको एडिट किया जाता है। चलो, इसको हमने सिंपली खोल लिया है। जैसे दिख तो बहुत बड़ा रहा है। ये देखो, एक साड़ी से भी बहुत बड़ी साइज का दिख रहा है ये देखो, अगर इसको मैंने बाहर टांगा तो इतना बड़ा हो गया है कि ये। तो इसको हमने खोला है तो ये बहुत ही बड़ी साइज का हो गया है पर्दा, और मेरे हिसाब से बहुत ही बड़ा पर्दा है। इसको आसानी से हम रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर करें इसी प्रकार का लेटेस्ट टेक्निकल न्यूज़ पाने।